बाबा कार्यक्रम प्लस कुरकुम 1/1 फ्री था से किसी प्रोडक्ट देले एरोप्लेक्स देले এটা एरोप्लेक्स जगन्नाथ मंदिर से फ्री चार्ज करे राति 10टा बेले मोर माइंड एक्टिव हो गला मु कोन काम करिवे उदे मते लागिला तार माने से गुटे कैप्सूल रे जे पावर था मते माने मोर माइंड एक्टिव हो गला तुलसी पावर मोर माने आई वाज कंप्लीटली कोल्ड एंड नाक पानी बुंधा आ 10 ड्रॉप पका संगे संगे मोर से नाक पानी बुंधा बंद हो गला तो आज पर्यंत तुलसी पावर टा कि 100टा मो तुलसी पावर किनथि लोक मानक मोर सांग गुड़ा देती जार पैसा ना गिफ्ट दे दिए एमती कि लोक अच्छा जो मैंने 500 टका प्रति मास भत्ता पाती गरीब भत्ता से पैसा प्रोडक्ट जहाँ उपयोगिता कर पुलिस बाबार हो हार्डवेयर हो पैसा हो स्त्री मान सुंदर जीवन हो ब्लड प्यूरिफायर हो पैसा हो प्रकृत कहना गले मैं थोड़ा हिंदी बोलना भी चाहता हूँ। बोलिए बोलिए सर कोई प्रॉब्लम नहीं। क्योंकि मैं उत्तराखंड का निवासी हूँ और हिंदी राष्ट्रीय भाषा है इसलिए मैं थोड़ा हिंदी में भी बोलना चाहता हूँ। आल्टो से ऐसा प्रोडक्ट है मैं अभी तक 2 साल हो गया किसी डॉक्टर का पास एलोपैथिक डॉक्टर का पास नहीं गया। इसी बात में ताली होना चाहिए। 200-300-500 रुपया फीस नहीं दिया अभी तक और मैं कोई समस्या आने से मैं जगन्नाथ से राय लेता हूँ क्योंकि अल्टो प्रोडक्ट का मेरा बड़ा अनुभव हो गया है। मैं करीब 40-50 हज़ार का मैंने 5,000 10,000 PVP दिया है पहले और लोगों को दिया है और अभी भी मैं रेगुलर हार्डवेयर खाता हूँ। मेरा थोड़ा नी प्रॉब्लम था और एरोप्लेक्स खाता हूँ। रात में एक अपना वो जो गोल्डन कैप्सूल है अपना क्या उसका नाम है कुरकुम। नो कुरकुम तो मैं खाता हूँ ग्लूकोजामाइन राइट ग्लूकोजामाइन नहीं ग्लूकोजामाइन नहीं है वो दैट इज 90 कैप्सूल फ्लैक्स ऑयल दैट इज माय फेवरेट मु डेली उन्हें फ्लैक्स ऑयल खाऊँ रात में सोईला नेवर फॉरगेट एंड कार्टून प्लस आप विश्वास करिए मोर हाथ दीटा छिली जाइए कबाट को लगे माँ पाखे थाना छिड़गला रक्त पूरा एमती कहूला अपने कौन मन हुए मुझे कैलकुलेट कली कहली ब्लडटा से दिन गोटे एक्सीडेंट होती 22 जन कैजुआलिटी सब कार गोड़ भांगी हाथ भांगी मुंड फिटी सेगुड़ा देखिक मोर हाथ मुझे पूछे मोर ब्लडटा बंद कर दिंतु आपर एम ट्रिटमेंट कर सप्ताह से एंटीबायोटिक देले मोर रिएक्शन हो गला आई कंसल्टेड कुटुम प्लस खान जगन्नाथ मु 10 दिन खाइला परे मोर हाथ भल गला कुटुम प्लस जो मोर हाथटा भल गला आउ किसी मैं एंटीबायोटिक खाइनी एलोपैथिक ड्रग्स कौन सी खाइनी एंटीबायोटिक मो हाथ भल आप देखिए आठो भिडियोटा मोर नाई मोबाइल भिडियो देखिले आश्चर्य हाथटा हाथ फिंगर यहाँ पर्यटन ठीक है मैंने ठीक है किंतु सेफ बदलगला एत जोर मारे कुरकुम एत बढ़िया प्रोडक्ट 1+1 कुरकुम के लिए एक अच्छा ताली होना चाहिए। ये जानी मोर सांगटा हाई डायबिटीज 1.5 लाख टका खर्च करदेला विशाखापाटना आउ तार लक्ष्य पानी और पूज भूमि मु कहली मो प्रति विश्वास कर
पैसा दियो नले मोर प्रोडक्ट आने तुम फ्री खो तार 15 दिन भीतर 10-15 दिन भीतर से पूजा पानी सब ठीक है गला सुखी वाला आटा सुखी वाला भाई इंसुलिन न था जे लोक एते विश्वास कला एबे पर्यंत से कफ सिरप और तुलसी पावर ए दुईटा तार रेगुलर से तार पैसा नथिले मध्य मु ताको देई विशाखापट्टनम तार से बेंगलोर जाऊ था बोले मत भाई तुलसी पावर कफ सिरप दुईटा आनी दे स्टेशन मु नहीं तेमु देली बोले मु आसिले पैसा देबी एबे पर्यंत पैसा देबी the jar of the I am not after the money but I am after the product good product altos एमनु ଗୋଟେ product जे जीवन थरे खाइते से छाडलो तुलसी पावर ता आपण जीवन रे हाथ हो न हो 3 ड्रॉप 5 ड्रॉप एबिले आपण 4 2-3 ड्रॉप एबिले पानी रे मध्य है आपण बोतल रे पानी रो तार 3 बोतल 5 ड्रॉप 3 ड्रॉप पके दियो है आपण बहुत स्वस्थ रहे और मेरा परिवार अभी भी देहरादून में रहते हैं 12-15 साल हो गया उसके पहले 25 साल मैंने ऋषिकेश में रहा ऋषिकेश में भी मेरा मकान है देहरादून में भी मकान है मेरा परिवार बहुत अच्छा है 2 लड़की हैं मैंने अभी शादी में मेरा बीवी 2 लड़की आए थे 2 दिन के लिए तो मैंने करीब